दिहले। भैंस चराता था ना, तो समझ जाओ कितना दिमाग होगा। उनको छूने के लिए औकात चाहिए, औकात उतना बड़ा होना चाहिए कि आप उनको छू सकें। लोमड़ी के हाथ जब अंगूर नहीं लगता है ना, तो बोलता है कि अंगूर खट्टे हैं। तो अपना ही पसंद बता दीजिए। हम क्यों पसंद बाले स्प्लेंडर वाला, भले पिके लौटे स्प्लेंडर वाला, बाकी लड़का ना चाहे डिफेंडर